हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देखें नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Redmi Note 11 Pro के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल करना चाहते तो गाइस यह वीडियो को आखिरी तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आप अपने फोन में देखिए सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आप नीचे आके देखिए एडिशनल सेटिंग्स पे एंड यहाँ पे आपको देखिए लैंग्वेज एंड इनपुट पे क्लिक कीजिएगा एंड यहाँ पे आपको देखिए मैनेज कीबोर्ड पे क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ पे आपको देखिए फर्स्ट ओपन दिया आता है कीबोर्ड वाला, तो आप क्लिक कीजिएगा एंड यहाँ पे आपको देखिए प्रेफरेंसेस पे क्लिक कीजिएगा एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन की प्रेस ओपन दिया आता है, तो आप इसे ऑन करिएगा। तो गाइस जैसा आप इसे ऑन करेंगे तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाएगा। एंड अगर आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल करना चाहते तो इस स्टेप पे देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल भी कर पाते। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।